वेलकम टू श्री राम एलिवेटर कंपनी। जय सिया राम। दोस्तों, आज मैं आपको ARD की प्रॉब्लम थी तो मैंने इसको खोल रखा है। देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम पाई जाएगी। मैं अपने ऑफिस पे ले आया तो अभी स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसमें ये तो है ही, ये तो कनेक्टर तो पहले से ही टूटे पड़े हैं नीचे से। तो वहाँ मैंने इनको साइड पर जॉइंट मार के भी देख लिया था, तो फिर भी ARD काम नहीं करी। ARD ऑन नहीं होती है। इसका फ्यूज़ था, वो भी उसमें दिक्कत थी, वो भी लगा के देख लिया, नहीं हुई। तो अब इसको अंदर से खोला है तो ये कार्ड है, देखो जी कैसे बिल्कुल काफ़ी सालों से ऐसे ही पड़ी थी, इन्होंने यूज में ही नहीं ली, ऐसे ही चला रहे थे। और ये देखो, ये बहुत बड़ी बात है, ऐसे लिफ्ट नहीं चलानी चाहिए। कोई भी अंदर फंस जाए, हार्ट का मरीज हो या कोई भी हो, तो 2 मिनट में दम घुट जाए। और दोस्तों, कुछ वायर यहाँ ये खोलने पे, ये कटिंग पे मिले हैं। ये इधर ये देखो, थोड़ा जूम करता हूँ। ये देखो, ये चूहे के काटे हुए कुतर रखे हैं। तो इसको इनको निकालते हैं। तो बाकी फिर आपको बताओ, एक इधर ये भी करा हुआ है, एक इस रिले का भी है। ये कमांड देने वाली का वाइट कलर का वायर है, लड़का शायद देखो ये हो रखा है। ये देखो, यहाँ से कटिंग है वाइट कलर की है। और ये तो डैमेज है ही, एक तार तो बिल्कुल डैमेज है। ग्रीन कलर वाले के तैसे बाहर निकलेगा कट के। तो ये एक सिंपली वर्क है, किसी को ऐसे सीधा नहीं बोलना चाहिए कि चेंज कर दो। मैंने बोल दिया सर, ऑफिस में चेक करते हैं फिर बताएंगे। जिस भी कंपनी का बोर्ड होगा वो भी आपको मंगवा के देंगे। वो तो सब ट्रेडर्स को कहीं से भी मंगवा के दे सकता है। आप डायरेक्ट मंगवाते हो तो आपको वही बात है, बता दिया जाएगा कुछ और बाद में सर्विस नहीं दी जाएगी। तो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। श्री राम एलिवेटर कंपनी। जय सिया राम। वेलकम टू श्री राम एलिवेटर कंपनी। जय सिया राम। दोस्तों, आज मैं आपको ARD की प्रॉब्लम थी तो मैंने इसको खोल रखा है। देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम पाई जाएगी। मैं अपने ऑफिस पे ले आया तो अभी स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसमें ये तो है ही, ये तो कनेक्टर तो पहले से ही टूटे पड़े हैं नीचे से। तो वहाँ मैंने इनको साइड पर जॉइंट मार के भी देख लिया था, तो फिर भी ARD काम नहीं करी। ARD ऑन नहीं होती है। इसका फ्यूज़ था, वो भी उसमें दिक्कत थी, वो भी लगा के देख